नहाने के बाद मेरे इस पीठ में बिल्कुल रीढ़ की हड्डी में दर्द महसूस चालू हो गया मुझे। ठीक है। अब मैं चला भी बिल्कुल ऐसे ही है, आराम से बिल्कुल। फिर मैंने ये एरिया में पेन होता है। हाँ जी। एक बार घूम जाएंगे सर इसकी। ये जितेंद्र जी हैं जो कि पुलिस ऑफिसर हैं। सो ये जो है इनको इस एरिया में पेन था जिसकी वजह से इनको झुकने में भी पेन हो रहा था। हाँ, तो अभी कितना झुक पा रहे हैं सर, एक बार बताइए जरा। झुक के आगे इस तरफ फेस कर लीजिए, झुकिए, जाइए जाइए जाइए। बिल्कुल टाइट होती जा रही है। हाँ, अब ये पूरा का पूरा स्टिफ लग रहा है आपको। यहाँ ज़्यादा लग रहा है, लोअर बैक। हाँ जी। जाइए, कहाँ तक जा रहे हैं, फिर हम बाद में चेक करेंगे कितना आप हो पाए, कितना ट्रीटमेंट और अच्छा हुआ आपका। पहले इतना भी नहीं जा पा रहे थे ये, 3-4 दिन पहले हालत ये थी कि घुटना भी नहीं छू पा रहे थे। हाँ जी। है ना, तो अभी हमने 2 दिन पहले एक सिटिंग दी थी और आज ये सेकंड सिटिंग के लिए आए हैं। आइए सर शुरू करते हैं। देखेंगे, फिर से गहरा सांस, रिलैक्स। अब दूसरी तरफ, ब्रीथ आउट, रिलैक्स। बढ़िया महसूस हो रही है। अब आप झुक के देखिए, पहले से और ज्यादा जाना चाहिए आपको। अभी आप एक अच्छी बात कह रहे थे कि इतने दिन के बाद पैर छुए हैं। हाँ। तो आप ज्यादा झुक नहीं पा रहे थे काफी दिन से। मैं इतना ही झुके जा रहा हूँ, इतना। हाँ। और अभी कहाँ तक जा रहे हैं? अब तो बहुत जा रहा हूँ, यहाँ तक मुझे अब हल्का हाथ से दर्द होना चालू है। अंत पहले तो मैं सामान भी ठाक रहा था ऐसे, थोड़ा सा तो बैठ कर जाऊँ या पूरा बैठ कर खाना। अच्छा। हाँ जी। पूरा ये मूवमेंट पूरा आगे से नहीं हुआ? हाँ नहीं। ठीक है, ओके।